الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. آمين يا رب العالمين. ایک باب جس کا ہم مطالعہ کافی عرصے سے کر رہے ہیں اس کی دو ایک روایتیں رہ گئیں تھیں، اس پہ آج انشاءاللہ ہم بات کریں گے. سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما اکرم شاب شیخا لسنه الا قیز اللہ له من یکرمه عند سنه. آخری روایت ہم نے پچھلی مرتبہ پڑھی تھی، اس میں سیدنا ابو سعید سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں میں لڑکا سا تھا اور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں بہت سے لوگوں کے نسبت زیادہ محفوظ کرنے والا تھا، زیادہ یاد رکھنے والا تھا، لیکن یہ بات مجھے وہ باتیں بیان کرنے سے روکتی تھی کہ بہت سے لوگ ایسے موجود تھے جو عمر میں مجھ سے بڑے تھے. اس پر پچھلی مرتبہ آپ نے کچھ بات کی تھی کہ اگر بڑے موجود ہوں، ایسے لوگ کہ جو عمر میں بڑے ہیں، مرتبے میں بڑے ہیں، تو ان کی موجودگی میں چھوٹوں کو کلام زیادہ نہیں کرتا تھا. لیکن بہت سے مقامات ایسے ہو سکتے ہیں کہ جہاں پر چھوٹوں کو کلام کرنا پسندیدہ بھی ہے. بہت مشہور روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر امتحاناً اپنے اصحاب سے پوچھا کہ لوگوں یہ بتاؤ کہ کون سا درخت ہے کہ جو مسلمان سے مشابہ ہے، مسلم اور مومن سے مشابہ ایک درخت ہے. تو صحابہ کرام کہتے ہیں کہ لوگوں کا خیال وادیہ کے، صحراؤں کے، جنگلوں کے درختوں کی طرف گیا. خیال ہوا کہ جیسے کوئی بہت پیچیدہ سا یا غیر معروف سا وہ درخت ہوگا. جو چیز بعض اوقات بالکل سامنے کی ہوتی ہے اس کی طرف انسان کا دھیان نہیں پڑتا، تو وہ سوچتے رہے لیکن بعد میں کوئی بوجھ نہیں سکا، کوئی جواب نہیں دے سکا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ کھجور کا درخت ہے کہ وہ مومن سے مشابہ ہے. اب اس کے اسباب کیا ہیں کھجور کے درخت کا مومن سے مشابہ ہونا، اس کے کیا اسباب ہو سکتے ہیں؟ ایک تو یہ ہے کہ اس کا پھل بہت میٹھا ہے، کھجور بہت ایک میٹھا پھل ہوتا ہے، بہت انرجی فل پھل ہوتا ہے. جو بندہ مومن ہے وہ بھی خیر والا ہوتا ہے، نفع والا ہوتا ہے، اس کا ذائقہ اچھا ہوتا ہے، وہ تلخ ترش نہیں ہوتا بلکہ وہ میٹھا ہوتا ہے. دوسری بات یہ کہ درخت جو ہوتا ہے کھجور کا وہ اونچا درخت ہوتا ہے، سایہ دار ہوتا ہے، اور بندہ مومن جو ہے وہ بھی اس کا جو نفع ہے، اس کا جو فیضان ہے وہ بھی عمومی ہوتا ہے. اور پھر یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وہ درخت ایسا ہے کہ جو اپنے پتے نہیں چھاڑتا، اس کے پتے ہمیشہ رہتے ہیں، ہریاول ہمیشہ رہتا ہے. تو گویا وہ درخت سدا بہار ہوتا ہے. تو بندہ مومن کا معاملہ بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ وہ بھی گویا سدا بہار ہوتا ہے. مجھے اقبال نے کہا تھا کہ یہ نغمہ فصل گل و لالا کا نہیں پابند، بہار ہو کہ خزاں لا الہ الا اللہ. تو بندہ مومن حالات کیسے بھی ہوں، تلخ و ترش ہوں، چاہے اچھے ہوں، چاہے وہ صحت کی حالت میں ہو، چاہے مرض کی حالت میں ہو، چاہے وہ حاکم ہو، چاہے محکوم ہو، چاہے تونگری کی حالت ہو، چاہے فقر کی کیفیت ہو، کسی بھی حالت میں ہو، وہ لوگوں کے لیے خیر کا ذریعہ بنتا ہے، نفے کا ذریعہ بنتا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ وہ کھجور کا درخت ہے. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے صاحبزادے سیدنا عبداللہ بن عمر بھی مجلس میں موجود تھے. تو جب سیدنا عبداللہ بن عمر جو ہے وہ نکلنے لگے مجلس سے، تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی، میں نے انہوں نے کہا کہ ابا جان، میں نے پوچھ لی تھی یہ بات اور میرا خیال یہی تھا کہ کھجور کا درخت ہے، لیکن مجھے اس کا جواب دینے سے اس بات نے روکا کہ محفل میں بڑے موجود تھے.
थे, आप मौजूद थे, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मौजूद थे, इस वजह से मैं अदबन नहीं बोला। ये बड़बोलापन होता है कि बड़े मौजूद हैं उसमें कोई छोटा बोले। तो सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि अगर तुम ये बात बयान कर देते, ये जवाब दे देते, तो ये चीज मेरे लिए सुर्ख ऊँटों से भी ज्यादा महबूब होती। सुर्ख ऊँट गया बहुत कीमती मता थी, सबसे महंगी सवारी थी या सबसे उमदा माल था उनके यहाँ। अब ये बात उन्होंने क्यों कही? एक तो ये है कि मेरा बेटा है, इसकी एक फजीलत जाहिर होगी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश होंगे इस जवाब से, जो अकाबिर साहबा दूसरे साथी हैं वो खुश होंगे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो सकता है खुश होकर कोई दुआ दें, कोई फक्की दें, और ये तमाम बातें क्या है, जाहिर बात है उसके लिए मुफीद है ना। और गोया जिन्नत मेरा भी एक शरफ जाहिर हो जाएगा कि भाई मेरा बेटा है, मैंने इसकी ऐसी तरबियत की है, इतना जहीन है। तो बाद अवकात ऐसा होता है कि अगर बड़े इजाजत दे दें या बड़े खामोश रहें किसी मौके पर, और कोई छोटा कोई बात जानता हो तो उसके बयान करने में कोई ऐसी बड़ी रुकावट भी नहीं। लेकिन नॉर्म यही है, जिसका मैंने पिछली मतलब आज किया था, इस हदीस की रोशनी में कुछ उलमा ने यह बात कही है कि अगर किसी शहर में, किसी कस्बे में कोई बड़ा मुहद्दिस है और वो दर्स देता है या सबक लोगों को पढ़ाता है, और वो लोगों की जरूरतें पूरी हो जाती हैं, उससे किफायत हो जाती है, उसकी मौजूदगी में जो कमतर आलिम है उनको कलाम नहीं करना चाहिए, उनको मस्जिद पर नहीं बैठना चाहिए, उनको जो है दर्स नहीं देना चाहिए। तो अब जो आज अभी हमने रिवायत पढ़ी है सैयदना अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, उसके रावी हैं, वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा अक्रबा शाबुन शैखन बिसिन्नी, कोई नौजवान या कोई जवान किसी बूढ़े की तकरीम नहीं करता उसकी उम्र की वजह से, यानी उसकी उम्र ज्यादा है, उसके उसका सिन ज्यादा है, इल्ला मगर ये सीधा तर्जुमा करें तो क्या होगा कि अगर कोई नौजवान किसी शख्स की ताज़ीम करता है, तौकीर करता है, महज उसके बड़ी उम्र होने की वजह से, तो क्या होता है, कई जसुल्लाहुमी, तो अल्लाह ताला ऐसे लोग मुतायन कर देते हैं, ऐसे शख्स, ऐसा शख्स मुतायन कर देते हैं जो उसके बुढ़ापे में उसकी तकलीम करता है, उसकी इज्जत करता है। यानी अगर कोई शख्स नौजवान है और किस कुछ लोगों की इज्जत को इस वजह से करते हैं कि वो बड़ी उम्र में, अब हो सकता है कि वो जो नौजवान है वो आलिम हो और जो बड़ी उम्र का शख्स है वो जो है वो आमी हो सकता है कि जो छोटी उम्र का शख्स है, नौजवान है, वो किसी कंपनी में जो है वो चीफ एग्जीक्यूटिव हो और वो उसका जो पियोन है वो बूढ़ा शख्स हो, मतलब में बहुत फर्क है, लेकिन वो उस जो पियन है, जो नायब कासिद है, उसका एहतराम करता है कि उम्र में ज्यादा है, या एक आलिम नौजवान है या जवान है किसी बूढ़े शख्स का एहतराम करता है महज इस वजह से कि ये शख्स बड़ी उम्र का है, या एक बहुत नेक आदमी, कोई बहुत तहज्जुद गुजार आदमी किसी ऐसे शख्स का एहतराम करे जो बमुश्किल नमाज फर्ज ही पढ़ता हो, लेकिन चूंकि वो उम्र में ज्यादा है तो उसका वो एहतराम करे। तो जाहिर बात है कि ये चीज बहुत अच्छी होती है। और ये बात के कुछ दो भाई हैं, एक छोटा भाई है, एक बड़ा भाई है। अब फजीलत में, मर्तबे में फर्क है या नहीं है, ये तो सब्जेक्टिव भी हो सकता है। छोटा ये समझता हो कि मैं इससे ज्यादा इल्म रखता हूँ, छोटा ये समझता हो कि मैं इससे ज्यादा अल्लाह का कुर्ब रखता हूँ या मेरे अंदर दीनी फजीलत ज्यादा है, लेकिन ये तमाम चीजें सब्जेक्टिव हो सकती हैं, ये जजमेंटल हो सकती है, इसमें गलती हो सकती है। हो सकता है उसका ख्याल ये हो कि मैं ज्यादा जानता हूँ, लेकिन जो दूसरा है वो वाकई ज्यादा जानता हो उससे, लेकिन इन तमाम बातों में प्यास मुमकिन है, लेकिन उम्र में तो प्यास मुमकिन नहीं ना। यानी ये बात कि मैं इल्म में आपसे बड़ा हूँ या मैं फजल में बड़ा हूँ या तकवा में बड़ा हूँ या लिलाहियत में बड़ा हूँ, इसमें तो मुझसे गलती हो सकती है, लेकिन ये बात कि भाई मैं आपसे उम्र में 4 साल बड़ा हूँ, 5 साल बड़ा हूँ, इसमें तो कोई प्यास नहीं है, ये तो एक वाकया है। तो ये एक वाकया है उम्र में किसी का बड़ा होना, मर्तबे में कोई बड़ा है या नहीं बड़ा, ये जजमेंटल है, इसमें हमारी सब्जेक्टिविटी का भी दखल हो सकता है। तो इस लिहाज से बहुत अहम बात है कि जो शख्स उम्र में बड़ा है उसकी उसका इकराम करना। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमने पहले भी रिवायत पढ़ी थी, इस्लामी माशरत का बुनियादी पत्थर यही है कि बड़ों की ताज़ीम और छोटों पर
कहा कि क्यों ये करता है, अल्लाह ताला उसको दुनिया में ही अजर देते हैं कि जब वो खुद बूढ़ा हो जाता है तो फिर ऐसे लोग अल्लाह उसके इर्द गिर्द पैदा कर देते हैं, उसको मुयस्सर कर देते हैं जो उसका इकराम करते हैं उसके बुढ़ापे की वजह से। और इसका वाइस वर्सा भी दुरुस्त है, इसको अगर आप महफूज कर ले तो लगता है कि ये बात ये भी ठीक है कि अगर कोई शख्स अपनी जवानी में, इसको हम कहते हैं ना कि जवानी में खास तरह का अच्छापन होता है, अरबी में एक मुहावरा है कि अशाबु या शबाबु शुबतु मिन जुनून, कि जो जवानी होती है वो जुनून का एक शोबा है, खास तरह की आदमी पे एक मस्ती की तरह होती है। तो कहा कि उस उम्र में अगर आदमी बड़ों का एहतराम करता है, इकराम करता है तो अल्लाह उसके साथ भी ऐसे लोग मुहैया कर देते हैं, और बरस भी ठीक है। अगर वो नौजवानी में अपने बुजुर्गों का, अपने बड़ों का मजाक उड़ाने का आदि है तो फिर उसके साथ ये दुनिया में हो जाता है मुकाफात अमल, कि जब वो बूढ़ा हो जाता है तो उसके छोटे उसकी इज्जत नहीं करते, उसका इकराम नहीं करते। अगला जो बात है, बस आज हम उस बात ही का की वजाहत थोड़ी करेंगे, रिवायतें या आयात इंशाअल्लाह अगली मरतबा पढ़ेंगे। उस बात का उनवान जरा तवील है, फरमाते हैं इमाम नववी अलैहिर्रहमा, बाब ज़ियारतु अहलिल खैर, अहले खैर की ज़ियारत करना, व मुजालसतिहिम, और उनके साथ बैठना, उनके साथ मजलिस करना, व सुहबतिहिम, और उनके साथ सोबत इख्तियार करना, व महब्बतिहिम, और उनसे महब्बत रखना, व तलबी ज़ियारतिहिम, और ये भी चाहना कि वो भी कभी जो है तशरीफ लाए हमसे मिलने के लिए, व दुआए मिनहुम, और अहले खैर से दुआ का तालिब होना, उनसे दुआ करवाना, व ज़ियारतुल मवाज़िर फाज़िला, और ऐसी जगहें ऐसे मकामात कि जो फजीलत वाले हैं उनकी ज़ियारत के लिए जाना। तो ज़ारे उर्दू का मतलब उमूमी तौर पर जाना होता है, लेकिन वैसे ज़ारा या ज़रूर का मतलब भी जाना होता है। ज़ियारत के अंदर जैसे एक शौक का उंसर भी पाया जाता है, यानी किसी से मिलने के लिए जाना कि जिसमें जज्बा भी शामिल हो, जिसमें शौक भी शामिल हो। तो आवाज क्या करते हैं, अहले खैर की ज़ियारत। अहले खैर कौन है, नेक लोग, सालिहीन, भले लोग, वो लोग के जो इबादात में, वो लोग के जो दीनी खिदमात में, वो लोग के जो दावत दीन में, वो लोग के जो इल्म दीन में, किसी भी हवाले से अहले खैर है। तो कहा कि उनकी ज़ियारत करना, उनसे मिलने के लिए जाना। तो अरबी का एक मुहावरा है ना कि अतबो सलीम सद्दाक, तबे सलीम भी सद्दाक होती है, चोर होती है। इंसान इस तरह के लोगों से मिलता है, इस तरह के लोगों के साथ बैठता है, उससे उसकी तबीयत जो है वो असर कबूल करती है। और ये बात हमें मालूम है कि जितनी भी फजीलतें हैं दीन में, चाहे वो तकवा है, चाहे वो तवक्कुल है, चाहे वो ज़ुहद है, चाहे वो इखलास है, चाहे वो खैरखाही है मुसलमानों की, उन सब को हासिल करने का सबसे आसान तरीका क्या है, सबसे आसान तरीका ये है कि वो लोग जो ये औसाफ रखते हैं उनकी सोबत इख्तियार की जाए, उनके पास बैठा जाए, उनसे मिला जाए। तो पहली बात इमाम साहब करवा रहे हैं कि अहले खैर की ज़ियारत करना, उनसे मिलने के लिए जाना, वह मुजालसतिहिम, उनके साथ बैठना, उनके साथ मजलिस रखना, उनके साथ जो है अपनी कंपनी ऐसे लोगों के साथ रखना। अरबी का एक शेर है ना कि अनिल मर्द इज़ा तसअल वसअल अन करीमिही, आदमी के बारे में ना पूछो, ये पूछो कि उसके करीम कौन है, उसके दोस्त कौन है। बस किसी आदमी को जानना है तो बस देख लो कि उसके इर्द गिर्द किस तरह के लोग होते हैं। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो आखिरी बात फरमा दी कि अल मर्दु अला दीनी खलीलिही, आदमी अपने दोस्त के दीन पर होता है। फल यंजुर अहदुकुम मन युखालिल, तुमने से हर शख्स देखता रहे किसको खलील बनाता है, किसको दिली दोस्त बनाता है। तो कहा कि अहले खैर के साथ मुजालसत रखना, वसुहबतिहिम, और उनकी सोहबत में बैठना। तो अरबी कहता है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह वकूनू मअस्सादिकीन, ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो अल्लाह का तकवा इख्तियार करो और सच्चों के साथ हो जाओ। यहां पर फरमाया कि सोहबत, अहले खैर की सोहबत, उसकी फजीलत का बयान, व महब्बतिहिम, और अहले खैर से महब्बत रखना,
यानी देखिए ये बात ऐसी है कि बहुत नेक लोग, बहुत आधा किरदार वाले लोग दुनिया में हमेशा से कम ही रहे। ऐसा नहीं है कि हम ये कहें कि आज कोई बहुत ज्यादा कोई एथिकल बैंक्रप्सी हो गई है हमारे समाज में, हो गई है बहुत से मामला में, बहुत खराबी हो गई, लेकिन अहले खैर अहले फजल थोड़े ही रहते रहे हर जमाने में। लेकिन फर्क क्या पड़ा पुराने जमानों में और आज के जमाने में? फर्क ये पड़ गया है कि पुराने जमाने में लोग कम अज कम आइडियलाइज तो उनको करते थे, यानी अगर उन जैसे नहीं भी होते थे तो कम अज कम उनको एडवायर तो करते थे, उन जैसा बनने की कोशिश तो करते थे। और लोग किसको मॉडल बनाते थे? जो अहले खैर हैं, जो अहले दीन हैं, जो अहलुल्लाह हैं, जो अहले इल्म। अब हमें मालूम है कि अब हमारी सेलिब्रिटीज कौन है। अब हमारे यहाँ सेलिब्रिटी बनने के दो क्राइटेरिया हैं बुनियादी तौर पर, एक ये है कि वो बहुत कामयाब हो और एक ये है कि वो बहुत मशहूर, यानी उसके पास पैसा बहुत हो, कामयाबी का पैमाना हमारे यहाँ यही है, और उसकी शोहरत बहुत ज्यादा, रिकग्निशन बहुत ज्यादा है और माल बहुत ज्यादा है। किरदार उसका क्या है, उसके मामला क्या है, उसके अपने वालदैन के साथ, अपने इर्द गिर्द के लोगों के साथ उसका रवैया क्या है, ये अहम नहीं है। बस ये बात है कि वो सेलिब्रिटी हो, और सेलिब्रिटी होने का मतलब मैंने अर्ज कर दिया है कि जिसके पास बुनियादी एतबार से वजाहत हो और बुनियादी लिहाज से बेतहाशा बात उसके पास हो। तो ये जो वैल्यू स्ट्रक्चर हमारा बदला है, ये बहुत बड़ा क्राइसिस है। पहले ही होता था कि नेक लोगों से मोहब्बत होती थी, बहुत मशहूर शेर है ना कि उहिब्बु सालिकीना वलस्तु मिनहुम, अगरचे मैं खुद नेक नहीं हूं लेकिन मैं नेकों कारों से मोहब्बत तो करता हूं। लाअल्लाह अय्यज़ुकनी सलाहा, उम्मीद यह है कि इस मोहब्बत के सदके में अल्लाह ताला मुझे भी नेक बना दे, तो मैं नेक लोगों से मोहब्बत तो करूं। तो कहा कि अहले खैर की मोहब्बत की फजीलत व तलब की ज़ियारत की, और एक और बात कि उनकी ज़ियारत के लिए जाना और जैसे कभी ये भी चाहना कि वो तशरीफ लाए हमसे मुलाकात के लिए। उससे क्या होगा कि हमारा जो घर है उसमें बरकत हो जाएगी, हमारे घर वाले जो है, हमारी औलाद अगर है तो वो औलाद उनकी ज़ियारत कर लेगी, वो उनसे दस्त शफ़क़त जो है वो सर पे करवा लेगी। ये भी एक अच्छी बात है कि भाई खुद जाते रहना लेकिन कभी कभी सालेहीन से दरख्वास्त करना कि वो भी जो है वो वही खाने जो है वो तशरीफ लाए। तो कहा कि उनसे ज़ियारत तलब करना कि वो तशरीफ लाए, बस दुआ ही हूँ और उनसे दुआ करना। जो भी अहले खैर हैं, सालेहीन हैं, चाहे हम उनके पास जाएं या वो हमारे पास तशरीफ लाए, तो उनसे दुआ करना, उनसे जो है ये कहना कि आप हमारे लिए दुआ। ये भी एक मुस्तकिल सुन्नत है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह अमल सिखाया और सहाबा के यहाँ भी ये मामूल था। तबीईन जो सहाबा के पास जाते थे तो उनसे दुआ करवाते थे और ये मामूल चला आ रहा है। तो कहा कि नेक लोगों से दुआ करवाना वो ज़ियारतुल मवाज़िर फ़ाज़िला, और उन मकामात की ज़ियारत के लिए जाना जो फजीलत वाले। पहले भी बात अर्ज की गई थी, कुल ज़माना अल्लाह की मिल्क है, अल्लाह की मखलूक है, कुल मकान सारा स्पेस अल्लाह की मखलूक है, लेकिन सारा स्पेस एक जैसा नहीं है, इस पर सारा टाइम एक जैसा नहीं। हमने अर्ज किया था कि बहुत से दिन हैं और बहुत सी रातें हैं और दिन की कुछ घड़ियां हैं जो बहुत फजीलत वाली हैं, इसी तरह कुछ स्पेसेस ऐसी हैं जो बहुत फजीलत वाली हैं। हरम मक्की है, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि हरम मक्की में, खाने काबा में एक नमाज अदा करना इन और मस्जिदों को छोड़कर, मस्जिद नबी को छोड़कर बाकी तमाम मस्जिदों में एक रात नमाज अदा करने के बराबर। मस्जिदी हाजा, मेरी जो मस्जिद है इसमें नमाज अदा करना दूसरी नमाजों, दूसरी मस्जिदों में मस्जिद हराम को छोड़कर 1000 नमाजों के बराबर। हमारे यहाँ ये गलत आवाम है कि 1,50,000, जो सही रिवायत है वो 1,01,000 की। इसी तरीके से मस्जिद नबी उसका भी पूरी जगह का एक मरतबा नहीं है। आपने सुनाया कि माँ बहना बही थी व दिन बनी वतुम मिन रियाज जन्ना, आपने सुनाया कि मेरे घर और मेरे मिंबर के दरमियान जन्नत के बागों में का एक बाग, जिसको रियाज जन्ना कहते हैं, मालूम हुआ कि तमाम सुनाफी अदा करते। तो अच्छी जगह जो फजीलत वाली जगह है उनकी जियारत के लिए जाना, और ये बात भी मालूम होती है कि असल में मकान को शरफ जो होता है वो मकीन से होता है। जाहिर बात है अल्लाह ताला तो मकीन नहीं है, बैतुल्लाह है, लेकिन वो अल्लाह का घर है,
अल्लाह की तरफ उसकी निस्बत है। मस्जिद हराम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद है, इस वजह से उसका शर्फ। तो इसी तरीके से किसी नेक आदमी साले आदमी से मिलने के लिए किसी जगह पर जाना तो ये भी गोया एक फजीलत वाली जगह पर जाना है। तो दोबारा से इसका तर्जुमा कर लेते हैं। फरमाया कि ये बात है, इसमें अहले खैर की ज़ियारत उसकी फजीलत का बयान है, उनके साथ मुजालसत करना, उनकी सोबत इख्तियार करना, उनसे महब्बत करना, उनकी उनसे दरख्वास्त करना कि वो ज़ियारत यानी वो मुलाकात के लिए तशरीफ लाएं, उनसे दुआ करवाना और ऐसी जगहों पर जाना कि जो फजीलत वाली है। दुआ करता हूं मैं इसकी तौफीक अता।